हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं संदीप एंड फ्रेंड्स मैं आप सबको स्वागत करता हूं मॉडिफाइड जोन में। तो फ्रेंड्स टुडे वी आर बैक अगेन विद न्यू वीडियो एंड आज की वीडियो होने वाली है हमारी काफ़ी एक नए टॉपिक के ऊपर। तो आपको मैं जो आज दिखाने वाला हूं वो मैं रखूंगा सरप्राइज में, तो आपको देखनी है वीडियो पूरी एंड तक ताकि आपको पता चल जाए ये क्या है सरप्राइज। तो मैं आपको थोड़ा सा हिंट दे देता हूँ जो हमारी वीडियो होने वाली है आपको होने वाली है कि हम किस तरह से जो हमारी कार और बाइक से वॉश कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में रखूंगा पूरी अनबॉक्सिंग के ऊपर। जो हमारी नेक्स्ट वीडियो आएगी उस वीडियो को मैं रखूंगा पूरा उसके ऊपर तुम्हारा आपको दिखाऊंगा कि जो मैंने जो प्रोडक्ट मंगाया है अमेजोन से उसकी मैं लिंक दे दूंगा आपको डिस्क्रिप्शन में। आपको कैसे करना है यूज़ एंड क्या है उसके एप्लीकेशन एंड क्या है उसके बेनिफिट्स। तो आप मेरे साथ बने रहिए वीडियो के एंड तक एंड आप देखिए कि जो मैंने परचेज किया है प्रोडक्ट उसमें क्या क्या हमारा जो हमें साथ में अमेजोन दे रहा है। बट फ्रेंड्स मैं आपको बताने वाला हूँ जो भी वो प्रोडक्ट है अमेजोन ने उसका काफ़ी अब की बार जो दी उन्होंने काफ़ी बैड पैकिंग दी है उसके साथ। मैं उसकी अमेजोन की पैकिंग से सेटिस्फाइड नहीं हूँ। तो फ्रेंड्स आप देखिए वीडियो पूरी एंड तक। फ्रेंड्स जो है मेरे चैनल पे नए हैं उन्हें करना है फ्रेंड्स चैनल सब्सक्राइब एंड प्रेस करना है बेल आइकन। तो चलिए फ्रेंड्स हम करते हैं वीडियो शुरू एंड आपको देखना वीडियो पूरी एंड तक। वो सरप्राइज था ये। तो ये है हमारा किसान क्राफ्ट का हमारा जो स्प्रेयर है। ये हमारा यूज़ होता है गार्डनिंग पर्पज़ पे यूज़ होता है, तो हम इसे यूज़ करने वाले हैं आज अपनी ड्रीम वर्क के वॉशिंग पर्पज़ से। तो फ्रेंड्स मेरे चल रहे हैं एग्ज़ाम्स, तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि फ्रेंड्स मैं आज बनाऊँगा इसकी अनबॉक्सिंग की जो मैं इसकी वो बनाने वाला हूँ वीडियो। एंड जो इसकी वॉशिंग की वीडियो आएगी वो आएगी कुछ टाइम बाद, 2 वीक्स आफ्टर आएगी वो वीडियो की। मेरे एग्ज़ाम्स स्टार्ट होने वाले हैं तो 2 डेज़ बचे मेरे एग्ज़ाम के लिए। तो ये मेरे को पड़ा है अमेजोन से 239 रुपीज़ का पड़ा है। तो ये इस पर 40 रुपीज़ डिलीवरी चार्ज था, इस वजह से पड़ा है। बट मैं आपको बता दूँ इसमें आपको काफ़ी तरह की क्वान्टिटीज़ मिल जाएंगी। ये तो मैंने परचेज़ किया 1 लीटर, क्योंकि को ज़्यादा उससे हैवी काम पर्पज़ के लिए नहीं चाहिए। अदरवाइज़ आपको इसमें मिल सकता है, अदरवाइज़ आपको इसमें अदर आपको मिल जाएंगी इसमें क्वांटिटीज़ जैसे कि आपको चाहिए। अगर 2 लीटर्स के लिए चाहिए, 5 लीटर के लिए चाहिए तो आपको सारी अवेलेबल हो जाएंगी। एंड इसके अंदर काफ़ी अच्छा ये है कि जो इसके अंदर आप देख रहे हो ये वाली नोज़ल है जो हमारी, ये वाली नोज़ल से आप डिफरेंट टाइप्स ऑफ मोड्स आपको मिल जाएंगे इसके अंदर। तो ये मैं आपको दिखाऊंगा जो हमारी नेक्स्ट वीडियो आने वाली है उसमें, कि जब हम इस पे से जो हमारा वाटर आउटलेट होगा यहाँ से तो उसमें कितने आपको मोड्स मिल सकते हैं। काफ़ी डिफरेंट टाइप्स ऑफ मोड्स मिल जाते हैं इस नोज़ल को एडजस्ट करने से। चलिए फ्रेंड्स हम करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग शुरू। तो फ्रेंड्स हम कर लेते हैं इसको। फ्रेंड्स अब की बार जो अमेज़ोन ने पैकिंग की है काफ़ी बैड क्वालिटी पैकिंग दी है, वरना ये आता है तो ये इसमें काफ़ी अच्छी उसकी पैकिंग आ जाती है। ऐसे करते हैं कई बार डैमेज हो आता है ये, तो काफ़ी वॉस्ट पैकिंग है इसकी अमेज़ोन की। अब की बार मैं टोटली अनसेटिस्फाइड हूँ इससे। इसकी पैकिंग में काफ़ी तो बैड क्वालिटी की है। आप देख सकते हो ये हमारा कुछ इस तरह से है। ये हमारा कुछ इस तरह से आ जाता है। तो इसमें जो है इसके अंदर हम इसे इस तरह से कर लेते हैं ओपन, एंड यहाँ पे हम कर देते हैं अपना जो हमारा वाटर है उसको हम कर देते हैं स्टोर इसमें। एंड फिर वापस से हम इसे इस तरह से क्लोज़ करके, एंड जो हमारा ये है इससे हमें करना होता है, इसके अंदर हम बनाते हैं प्रेशर। इस तरह से इसे प्रेशर बनाते हैं। उसके बाद फिर हम यहाँ से नोज़ल वाला बटन प्रेस करते हैं तो यहाँ से हमारी जो एयर है वो बाहर आती है। तो फ्रेंड्स इसमें जो होता है जो हमारी ये वाली नोज़ल है इसको हम एडजस्ट करके डिफरेंट टाइप्स ऑफ हमें इसके मोड्स मिल सकते हैं यहाँ से वाटर आउटलेट के। तो मैं आपको इसको पूरा इसका प्रोसेस दिखाऊंगा कि कैसे इसे हम अपनी बाइक वॉश करते हैं, हमें क्या क्या करना है क्या क्या नहीं करना। तो वो मैं आपको सारा दिखाऊंगा जो हमारी वीडियो होने वाली है नेक्स्ट वीडियो में। आपको पूरे अच्छे से आपको एक्सप्लेन हो जाएगा। अभी तो मैं इसकी बेसिकली कर रहा हूँ अनबॉक्सिंग। तो फ्रेंड्स लिंक मैं आपको दे दूँगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ जाओ एंड वहाँ से उसे परचेज़ करो। एंड फ्रेंड्स इसके साथ आपको मिल जाएंगे डिफरेंट टाइप्स ऑफ गैस किट। तो ये सारी गैस किट हैं जो हमारी इसके अंदर लगती हैं। तो अगर आप देखना चाहो तो ये वाली नोज़ल अगर आप ओपन करते हो तो इसके अंदर आपको दिख रही होगी वाइट कलर की गैस किट है। तो जो हमारी वाइट कलर वाली गैस किट है हमारे इसके एक एक्स्ट्रा आती है इसके साथ, क्योंकि ये जो हमारी टाइम के अकॉर्डिंग है हमारा ये ख़राब हो जाती है, तो ये एक्स्ट्रा मिलती है आपको इसके साथ। एंड फ्रेंड नेक्स्ट वीडियो जो मैं आपको ले आने वाली है वो आएगी हमारी कि हम किस तरह से अपने घर पे ही अपनी कार या बाइक को वॉश कर सकते हैं। तो इससे ही मैं सेम इसी से ही किसान क्राफ्ट का जो है हमारा ये वॉशर, इससे आपको मिलता है काफ़ी डिफरेंट टाइप्स ऑफ प्रेशर आउटपुट मिलता है। बहुत अच्छा प्रेशर आप कह सकते हो, जो काफ़ी जो हम 50 रुपीज़ या 100 रुपीज़ दे के अपनी बाइक या कार वॉश कराते हैं तो वो आउटपुट आपको इससे मिल सकता है। तो बहुत आसान है। मैं इसके अंदर आपको पूरा वॉश करके दिखाऊंगा एंड मैं पॉलिशिंग की और वॉशिंग की वीडियो दिखाऊंगा अपनी ड्रीम योगा की। चलिए फ्रेंड्स हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। एंड फ्रेंड्स जो है मेरे चैनल पर नए उन्हें करना फ्रेंड्स चैनल सब्सक्राइब, फ्रेंड्स प्रेस कर ले बेल आइकन ताकि आने वाले नोटिफिकेशन पहुँच आपके पास जल्द से जल्द। तो थैंक यू फ्रेंड्स एंड मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो आएगी मेरे एग्ज़ाम के बाद। तो आई होप
आप गाइस को वेट रहेगा नेक्स्ट वीडियो का। एंड फ्रेंड्स मैं भी कोशिश करूँगा कि मैं जल्द से जल्द अपनी जो न्यू वीडियो को मैं ला सकूँ। तो चलिए फ्रेंड्स बाय।